स्वागत है दोस्तों बोनी डागर की एक और नई फ्रेश वीडियो में। आज फिर से भाई अपने सामने खड़ी है टाटा की पंच, जिसे हम टाटा का टैंक बोलते हैं। काफ़ी मजबूत गाड़ी है। आज इसके बारे में एक ऐसी बहुत ज़रूरी वीडियो लेके आया हूँ, जिस चीज़ से बहुत से लोग परेशान होंगे। आज मैं उसका सॉल्यूशन देने वाला हूँ। रैटलिंग नॉइस वैसे तो टाटा की गाड़ियों में होती नहीं है, बट पंच में एक जगह ऐसी है जहाँ से बहुत से लोगों का कमेंट आया कि भाई मेरी वो पीछे ना आवाज़ कर रही है। पार्सल ट्रे के नीचे वाली जो ट्रे होती है ना, जो वो सीएनजी सिलेंडर टैंक के ऊपर होती है, तो जैसे ही ये कहीं भी अनइवन रोड आता है या कुछ, वो आवाज़ करती है गट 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 करके। तो आज मैं इसका सॉल्यूशन आपको बता दूंगा। वो अगर आप फॉलो कर लोगे तो ये आपकी ट्रे बिल्कुल आवाज़ करना बंद कर देगी। प्लस इसके साथ एक और इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे दूँगा। अगर आपकी पार्सल ट्रे भी इन फ्यूचर आवाज़ करती है, तो उसका सॉल्यूशन भी आज मैं आपको लगे हाथ बता दूँगा। तो पंच की सॉल्यूशन आपको मिल जाएगी पार्सल ट्रे और नीचे वाली ट्रे की। इस टॉपिक के लिए आपको कहीं और वीडियो इसके बाद नहीं देखनी पड़ेगी। तो अगर आप चैनल पर नए आए हो तो जल्दी से जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। वीडियो को लाइक कर देना, अपने पंच वाले दोस्त के साथ इस वीडियो को शेयर कर देना। क्योंकि ये सॉल्यूशन आज तक यूट्यूब पे किसी ने नहीं बताया, मैं पहली बार आपको ये सॉल्यूशन बताने जा रहा हूँ, ठीक है? तो चलो जल्दी से वीडियो शुरू करते हैं। तो आम तौर पर आपने देखा होगा, ये वाली जो आपकी ट्रे है ये ऐसे आवाज़ करती है, ऐसे ऐसे आपको आवाज़ इसमें फ़ील होगी, जिससे कि आपका एक्सपीरियंस ड्राइविंग का बहुत ख़राब हो जाता है। क्योंकि जो कार को अपनी प्यार करते हैं ना, वो चाहते हैं कि हमारी गाड़ी में से एक भी छोटी-मोटी आवाज़ ना आए। तो वो आवाज़ ना आए, उसके लिए ही मैं आज आया हूँ कि आपकी गाड़ी में एक भी आवाज़ नहीं आने दूँगा। तो सबसे पहले मैं आपको इसका बता देता हूँ, पार्सल ट्रे का। वैसे तो पंच में जल्दी से पार्सल ट्रे आवाज़ करती नहीं है, बट अगर किसी की पार्सल ट्रे फिर भी आवाज़ करती है, तो आपको पहले इसको यहाँ से निकाल लेना दोनों को, ठीक है? फिर पार्सल ट्रे को इससे बाहर निकाल लेना। 1 मिनट में निकाल के आपको दिखाता हूँ। तो आपको सबसे पहले पार्सल ट्रे निकाल लेनी है। इसके यहाँ लॉक होता है, आपको इसको पीछे करके ऐसे ये पार्सल ट्रे निकल आएगी। अब ज़्यादातर आवाज़ करती है पार्सल ट्रे, वो यहाँ से करती है या यहाँ पे आवाज़ करने से करती है। तो आपको करना क्या है, एक फोम टेप आती है जो पीछे से टेप की तरह होती है, आगे से फोम होती है वो उसको आपको हल्का सा यहाँ पे लगा देना है, या इसके ऊपर गोल राउंड कर देना आप फोम टेप को। और थोड़ी सी फोम टेप आप इस पे पूरे ट्रैक पे लगा देना। उसके बाद जो है आपकी आवाज़ आनी पार्सल ट्रे में बंद हो जाएगी। क्योंकि यहाँ पे ये ऐसे ऐसे लगता है ना जब, तो ये भी प्लास्टिक है। यहाँ पे इतना अच्छा, ये देखो सिर्फ एक वो दे रखा है, क्या कहते हैं इसको, कारपेट का टुकड़ा, कि आवाज़ ना करे। बट ये होता है टेम्परेरी सॉल्यूशन। मैं एक और परमानेंट सॉल्यूशन दे देता हूँ। अगर आप यहाँ पे टेप नहीं लगाना चाहते हो, आपको ख़राब लगती है देखने में, तो एक और सॉल्यूशन दे देता हूँ मैं आपको। तो आपको जस्ट करना क्या है, यहाँ पे जो होते हैं ना, आपको ये लेने हैं। ये गाड़ी के डोर पे लगते हैं ना, कहीं भी सर्विस सेंटर पे आपको 4-5 रुपए के मिल जाएंगे। और आपको ये वाला पार्ट अंदर की तरफ रखना है, वरना ये अड़ेगा यहाँ पे। और आपको इसका थोड़ा खोल के इसमें लगा देना है, इसको जस्ट ऐसे करके। यहाँ पे थोड़ा टाइट लगेगा, पर यहाँ पे फिक्स हो जाएगा इस तरह से। तो इस तरह से आपको एक कुशन मिल जाएगा यहाँ पे। तो आपकी गाड़ी ना, पार्सल ट्रे आपकी गाड़ी की आवाज़ करना बंद कर देगी। तो आप ये भी सॉल्यूशन कर सकते हो, अगर आपको यहाँ पे फोम टेप नहीं लगानी है, फोम टेप आपको देखने में अच्छी नहीं लगती है, तो आप ये भी लगा सकते हो। यहाँ पे तो आपको फोम टेप ही लगानी पड़ेगी, ठीक है? एक हो गया ये सॉल्यूशन। अब मैं आपको बताता हूँ दूसरा सॉल्यूशन। अब इस वाले सॉल्यूशन के बाद, इसका सॉल्यूशन आपको आशा कर रहा हूँ मैं कि मैं समझ आ गया होगा, इतना मैं मान के चल रहा हूँ। अब इसके बाद अपन आ जाते हैं, मतलब हम, अपन बोले तो मुंबई में अपन, तो अब आ जाते हैं हम इसमें। तो सबसे पहले आपको ये 2 लॉक लगे होंगे, आपको निकाल लेने। जस्ट आपको ऐसे करके निकालोगे ना, ये निकल जाएंगे। थोड़ी मेहनत लगानी पड़ती है, आप घबराना नहीं है, टूटेगा नहीं है, ऐसे लॉक होता है प्लास्टिक का। तो आपको ये हटा लेने हैं सबसे पहले। ये मैं अपने दोस्त को दे देता हूँ। और यहाँ पे एक लिफ्ट का अलग दे रखा है, आपको ये लिफ्ट करके ना ये उठा लेना है। ऐसे उठा के आप चाहो तो इसे बाहर भी निकाल सकते हो, ऐसे फोल्ड करके थोड़ा सा। ये आपका पूरा कारपेट बाहर आ गया। अब देखोगे आप, ये एकदम नेकेड ट्रे है, अपनी ट्रे आ गई। अब यहाँ पे ऑलमोस्ट ना टाटा ने एक बहुत अच्छी चीज दे रखी है, ये आवाज ना करे इसके लिए यहाँ लॉक से दे रखे है। ये आपके लॉक खुले हुए होंगे, क्योंकि ये मेरा दोस्त था, ये यही कंप्लेंट लेके मेरे पास आया था कि ये वाली आवाज कर रही है यार मेरी। तो मैंने इसका थोड़ा देखा इसमें क्या क्या कुछ दे रखा है। तो मैंने देखा यहाँ पे ना टाई बेल्ट दे रखी है, और ये आपके नीचे पड़ी हुई होंगी यहाँ पे। अब मैं इन्हें जल्दी से निकालता हूँ। देखो इस तरह से इसकी टाई बेल्ट पड़ी होगी, जो यहाँ पे लॉक हो जाती है, ताकि ये ऊपर नीचे आवाज ना करे। बट इससे काम नहीं चलेगा आपको। इससे तो ये ज़्यादा ऊपर नीचे होने से बचा देगी, बट जो बहुत माइनर होती है उससे आवाज़ बनती है यहाँ से। तो यहाँ पे देखो, ये कंपनी ने यहाँ पे फोम टेप दे रखी है, ये वाली ये फोम टेप होती है, ठीक है? इस तरफ भी दे रखी है, इस तरफ भी, बट इस तरफ नहीं दे रखी। तो अब आपको करना क्या है, अगर आपकी में यहाँ फोम टेप नहीं है तो 100-150 रुपए की फोम टेप मिलेगी। मेरी डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप जाके देख सकते हो। बहुत सारे लिंक है जरूरी जरूरी एक्सेसरीज के, तो आप देख सकते हो।
आप वहाँ से लोगे तो हमारी भी थोड़ी मदद हो जाएगी, बट आपको कोई भी एक्स्ट्रा पैसा नहीं देना पड़ेगा उसके लिए। तो आप यहाँ पे फोम टेप लगा सकते हो और इनको यहाँ पे लॉक कर सकते हो। मैं लॉक करके आपको दिखा देता हूँ जल्दी से। तो ये देखो इस तरह का ये आएगा, इसको आपको जस्ट टाइट कर लेना है। अगर ये ऐसा भी हो सकता है थोड़ा ढीला हो, जैसे अभी एकदम एग्जैक्ट आ रहा है प्रॉपर टाइट होके, अगर ये थोड़ा ढीला हो तो इसको आगे पीछे करके आप यहाँ से एडजस्ट भी कर सकते हो। बट ये मैंने ऑलरेडी एडजस्ट अभी कर लिए है, तो अब इसको जस्ट आपको डायरेक्टली लॉक कर देना है। तो ये इजीली टाइट से लॉक हो गया। अब यहाँ पे देखो ऐसे ज़्यादा उठेगा नहीं। अब इधर से भी आपको क्या, इधर वाला भी आपको निकालना है और जस्ट इसको इधर टाइट से लॉक कर देना है। अब देखो ये उठेगा नहीं ज़्यादा, ठीक है। यहाँ पे आपकी टेप होगी, तो यहाँ पे जो हल्का सा आवाज़ बनाता है तो वो भी आवाज़ करनी बंद कर देगा। आप ऊपर की तरफ भी थोड़ी सी लगा सकते हो ताकि ये ज़्यादा उसमें जाए तो नट से टच ना हो। तो एक कुशन बना देना आपको, जिसके बाद ये आवाज़ करना आपका बंद कर देगा और आपको इसकी आवाज़ से एकदम निजात मिल जाएगी। और ये जो चीज़ रखी है ये क्या है, इसको जानना है तो मैंने इससे पहले एक वीडियो डाली थी, उसमें आप जाके देख सकते हो। ये छुपी हुई टूल जो है टाटा ने छुपा रखी है वो किस चीज़ की है। अब इसके बाद जस्ट आपको करना क्या है, इसको वापस से ले लेना है, ठीक है। इसको वापस इसके ऊपर लगाना है। आप ऐसे करके इसको लगा सकते हो। ये इस तरह का ये वाला साइड है ना, ये ऊपर रखना है आपको। इनको ऐसे फोल्ड करना, ईजिली अंदर चला जाएगा। ऐसे आपको ले जाना है और इसके जो दो लॉक्स हैं ये वाले, इसको यहाँ छेद होगा ना, छेद से मैच करके इनको प्रॉपर ऐसे अंदर की तरफ डाल देना है। इधर भी वैसे 3 आते हैं पर एक कंपनी से गायब है, वो टाटा ने दिया ही नहीं, शायद भूल गए या पैसों की कमी हो गई थी टाटा के पास, जो भी रहा वो ठीक है। ये भी आप अपने देख लेना, ये टाइट हो, इसको आप ऐसे सीधा कर लोगे तो ये अब आपका एकदम लॉक हो गया। बट अब एक चीज़ आप ध्यान रखना, इसको आप बार बार उठाना चाहते थे, कैसे उठा उठा के सिलेंडर सबको दिखाते थे, अब वो नहीं हो पाएगा। वो आपको दोबारा करना है तो इसको हटा के वो खोलना पड़ेगा, क्योंकि अब ये लॉक हो चुका है। अब आप इजीली यहाँ अपना सामान रख सकते हो, कारपेट को अच्छी तरह सेट करके। ये नीट एंड क्लीन वर्क हो गया। अब आप दूर से जाके देखोगे तो बूट भी आपको एकदम नीट एंड क्लीन देखने को मिल रहा होगा। जब तक वो सॉकेट से आपने लॉक नहीं किया था तो बूट ऐसा उठा उठा सा लगता था, एकदम फिनिशिंग वो बढ़िया वाली आती नहीं थी उसमें। तो इसके बाद आपकी प्रॉपर फिनिशिंग भी आ गई होगी। तो ये एक वीडियो था, इसमें मैं आशा करता हूँ आपको एक सोल्यूशन मिल गया होगा। अगर आपको सोल्यूशन मिल गया है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगली वीडियो में जल्दी मिलूंगा आपसे, जब तक के लिए स्टे ट्यून, बाय बाय।